गाइस वेलकम बैक टू द चैनल। एंड नैनो के अंदर 12 इंच की बेस ट्यूब फिट हो गई एंड स्टूडियो के अंदर आ गया है ट्रांसमिशन लाइन सबवूफर बॉक्स। सो आप लोग सोच रहे होंगे कि मैंने ऐसा क्यों किया। उसका रीजन ये है कि स्टूडियो में जब वो था तब बेस ट्यूब थी, जब इट इज मतलब वेस्टिंग अ लॉट ऑफ स्पेस, टेबल के साथ में रखना पड़ रहा था। सो मेरे माइंड में खुराफती आइडिया है, मैं कहा यार अगर ऐसा हो जाए कि बेस ट्यूब नैनो में फिट हो जाए और वो वहां पे फिट हो जाए, क्योंकि मुझे डाउट था कि नैनो के अंदर 12 इंच का सबवूफर आएगा कि नहीं आएगा, बट आ गया। एंड मजे की बात यह है कि जो ट्रांसमिशन लाइन सबवूफर बॉक्स हमने इसके लिए डिजाइन किया था बहुत टाइम पहले, वो वहां पे टेबल के नीचे बिल्कुल परफेक्टली फिट आया है। सो अभी मैंने कनेक्ट कर दिए हैं सारी वायर्स, एज यू गाइस ऑलरेडी सीन इट। सो इट इज टाइम टू टेस्ट इट आउट बेबीज, लेट्स गो। हो सकता है इस गाने से कॉपीराइट पड़ जाए, बट देखी जाएगी यार, और कोई गाना है नहीं अभी फोन में एंड यूट्यूब के साथ रिकॉर्डिंग नहीं चलती। दिस थिंग इज बैंगिंग हार्ड, बट मुझे एक्चुअली बेस ट्यूब की जो है साउंड इतनी ज्यादा पसंद है नहीं। बूम बूम करते हैं ज्यादा एंड आई लाइक थोड़ी सी डेप्थ होनी चाहिए। सो हो सकता है कुछ दिनों के अंदर हमने या तो एक सबवूफर बॉक्स नैनो के लिए डिजाइन करते हैं, या फिर एक आई थिंक 6th ऑर्डर बॉक्स फॉर द मतलब स्टूडियो के लिए, दैट गोना बी द एपिक। एंड पूरा जो टेबल के नीचे का एरिया पूरा फिल आउट कर देंगे एंड दैट गोना साउंड एपिक, आई जस्ट नो इट। एंड एक काम करते हैं, यहाँ का काम तो हमने कर दिया, अब चलते हैं स्टूडियो में और वहां पे चेकआउट करते हैं कि ट्रांसमिशन लाइन सबवूफर बॉक्स कैसा परफॉर्म कर रहा है। एक्चुअली जो टी लाइन बॉक्सेस होते हैं वो होते तो हैं बड़े एरियाज के लिए, बट नैनो के अंदर इट वाज बैंगिंग रियल हार्ड, मतलब मस्त वाइब्रेशंस फील होती थी। वहां पे देखते हैं कैसा हाल होता है। लेट्स गो गाइस, आई एम सुपर एक्साइटेड फॉर दिस वन। So guys, it is a perfect fit right at the center of the table. This is just unreal, guys. I never expected it to be this greatly fit. So अब test out करते हैं, and that bass tube was rocking this entire place, and I hope this guy will do the same. So एक copyright free song मैंने यहाँ पे play कर दिया है almost. Next things are gonna get better. So check the flexing. What you got to lose? You got to lose. Got to Ain't that epic, you guys? This is just unreal. नैनो में अब सबसे पहला काम ये करना है कि एक नया वूफर लेके आना है, एक नया, उसके लिए समथिंग सिमिलर टू दिस डिजाइन। हो सकता है मैं थोड़ा डिजाइन चेंज कर दूं, एंड वो उसके लिए सबवूफर बॉक्स बनाना है। एंड ये साउंड तो अल्टीमेट है गाइस, आई विल शो यू सम मोर फ्लेक्सिंग। एंड गाइस गर्मियां आ रही हैं तो सोचा लगे आज ये फैंस भी इंस्टॉल कर दूं। इनके साथ मोलेक्स कनेक्टर है, वो मैंने हटा दिया है एंड आई हैव कनेक्टेड दिस लॉन्ग केबल टू देम। एंड ये है इसका एयर फ्लो किस डायरेक्शन में है उसका एरो। सो आई एम गोना यूज देम एज अ एग्जॉस्ट फैन एंड आई एम गोना प्लेस देम राइट हियर ऑन द साइड ऑफ द एम्पलीफायर यूजिंग दिस ग्लू गन। चिपका डालूंगा इनको यार। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। फुल स्पीड में हम लोग फैंस को चिपका देंगे दोनों को ऐसे, एंड वायर को मैं अंदर से डाल के बाहर निकाल दूंगा जिससे कि वो कहीं नजर भी नहीं आने वाली। सो इट इज ऑलमोस्ट देयर। तीन बारी चिपकाना पड़ता है गाइस, बट फाइनली इट इज डन। चेक दीज आउट गाइस, एंड दे आर सुपर साइलेंट। आप सुन सकते हो उनकी आवाज, मैंने आवाज म्यूट नहीं की है, जस्ट इग्नोर द म्यूजिक। And they are super silent. So बढ़िया है, I'm cool रहेगा. I can play the music for longer hours. So guys, ये काम तो हुए खत्म एंड
नैनो भी रॉकिंग एंड स्टूडियो भी रॉकिंग, सो बहुत ही मज़ा आ रहा है। सो अब हमें क्या करना है, वी गोना बिल्ड 3 सबवूफर बॉक्सेस, 1 फॉर पुंटो, 1 फॉर नैनो एंड 1 फॉर माय क्लाइंट। ऑब्वियसली आई कांट डिस्क्लोज हिज नेम। सो देखते हैं हम क्या क्या बनाने वाले हैं, एंड फ्यूचर के अंदर बहुत सारे कार ऑडियो रिलेटेड एंड होम ऑडियो रिलेटेड वीडियोस आने वाले हैं, तो स्टे ट्यून फॉर दैट। एंड ये वीडियो भी अगर अच्छा लगे, थोड़ा ठीक ठाक सा लगा हुआ है, तो एक बार चैनल को चेकआउट जरूर करना है। एंड अगर सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ डू consider subscribing, and please guys do share the channel wherever you can, it really helps me a lot. So guys, फिर मिलते हैं हम बहुत ही जल्द अगले वीडियो में। Bye, take care, see ya, have fun, take care.